क्या आपको पता है आपकी छींक की स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा होती है? यानी आपकी नाक बाइक से भी तेज बन जाती है। छींक सिर्फ एक रिएक्शन नहीं, ये आपके शरीर का इमरजेंसी सिस्टम है जो जर्म्स, धूल और टॉक्सिन्स को बाहर फेंकने के लिए हाई प्रेशर बर्स्ट बनाता है। लेकिन इसे रोकना खतरनाक हो सकता है। दबाव आपके कान, आंख और दिमाग तक जा सकता है। इसलिए अगली बार छींक आए तो उसे इज्जत से आने दो। ऐसे ही ढांसू बॉडी फैक्ट्स के लिए लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।